तो गाइस 1000 रुपए लेकर हम सीधे निकल जाते हैं विश्रामपुर। अपने को जूता लेना है तो वीडियो की शुरुआत होती है इन काले घटाओं को देखते हुए। सोच ही रहा था कि स्नान करूं कि नहीं, तभी हम दोनों जितेंद्र के साथ इन खूबसूरत वादियों को देखते हुए आप लोग को विश्रामपुर के ढेर सारे दुकानों में दीपावली स्पेशल ऑफर देखने को मिल जाएगा। एंड हम सीधे चले जाते हैं जैन स्पोर्ट में। हमें खरीदारी करना है जूते का, लेकिन मैं नहीं, मेरा दोस्त जूते ले रहा होता है। एंड वहाँ से हम सीधे घर आए हुए थे और मिल जाते हैं हमें 1000 रुपए। भैया के वाला बाइक स्टार्ट ही नहीं हुआ तो चाचा का ही बाइक लेकर के हम दोनों भाई फिर से विश्रामपुर की ओर प्रस्थान करते हैं, काहे कि आलू लगाने के लिए हमें खाद लेके जाना है। एंड 12 किलो ओरिया के साथ एक बोरी राखड़ लेकर के करते हैं घर की ओर प्रस्थान। तो चलो बाय।